এখানে উপস্থিত আমাদের উদ্যোগের সমস্ত টিমকে বলবো, আমরা এখানে এসেছি এখন যে বিশ্বে করোনার যে প্রকোপ চলছে আমরা সেই মহামারীর সাথে লড়াই করছি। আমাদের উদ্যোগের টিম এখানে এসেছি আমরা সেই মহান যোদ্ধাদের সম্বর্ধনা দিতে। আমরা সবার প্রথমে আমাদের বিশ্বে আমরা একজনকে সবচেয়ে পূজনীয় আমরা তাদের থেকে শুরু করব। এখানে উপস্থিত আছেন আমাদের কৌশল মিত্তালজি, ওনাকে আগে আমরা বরণ করে নেব, ওনাকে সম্মান দিয়ে আমরা শুরু করব আমাদের কর্মসূচি সম্বর্ধনা। পৃথিবীর সবচেয়ে বড় শব্দ হচ্ছে মা, তাই মাকে আমরা বরণ করে নিচ্ছি ফুল দিয়ে। আমাদের উপস্থিত হয়েছি আমরা বিগত 48তম আমাদের এই কর্মসূচি। তো আমরা সকালবেলা যখন শুরু হয়েছিল প্রথম দিন, তখন আমাদের মাঝে আমাদের সিনিয়র কিছু দাদা আমাদের সাথে আমাদের আলোচনা হয়, তখন আমরা সকালবেলা শুনতে পারি সিসিএন লায়ন্স ক্লাব আর আমাদের গুরু আর জেএসবি এদের পাঁচজনের একটা করোনা ভাইরাস রিলিফ ফান্ড সোসাইটি উদ্যোগে এরা একটা মহান যজ্ঞের শুরুয়াত করেছে। এই বিশ্বে যখন মানুষ কর্মহীন, যখন মানুষের কাছে কোনো কর্ম নেই, মানুষের কাছে সবাই কিন্তু খিদার জ্বালায়, মানুষ কীভাবে নিজের জীবনকে বাঁচাবে? মহান আমরা কিছু ব্যক্তিকে পেয়ে গেছি যারা এখন আমাদের নর্থ বেঙ্গল কেন সারা ইন্ডিয়ায় মনে হয় ওনাদেরকে আমরা যদি মহান যোদ্ধা বলি বা মহান যদি কিছু বলি তা আমাদের ওনাদেরকে ছোট করা হবে। হয়তো আজকে যে ক্ষুধার্তদের মুখে যে আহার তুলে দিচ্ছে আমাদের সিসিএন পরিবার লায়ন্স ক্লাব আর যাদের সদস্য যারা আছেন সবাইকে আমাদের উদ্যোগের পক্ষ থেকে আমরা তাদেরকে সম্বর্ধনা জানাই। সবাইকে বলবো একবার জোরে হাত তালি দিয়ে তাদেরকে একটু সম্বর্ধনা জানাই। নমস্কার, আমি অনন্যা। আমার উদ্যোগের তরফ থেকে সবার অনুমতি নিয়ে আজকে আমাদের অনুষ্ঠান শুরু করছি। আমরা এখানে সবাই একত্রিত হয়েছি তার একটা বিশেষ কারণ আছে, সেটা অলরেডি আমাদের উদ্যোগের তরফ থেকে প্রদীপদা বলে গেলেন। তো অন দ্য বিহাফ অফ আমার উদ্যোগ, উই সিনসিয়ারলি থ্যাংকস অ্যান্ড কনগ্রাচুলেট টু আওয়ার অনারেবল প্রথমে মিসেস কৌশলা মিত্তাল, মিস্টার নিরঞ্জন মিত্তাল, মিস্টার প্রদীপ বনসল, মিস্টার যতন সাহা, মিস্টার মুকেশ সিনহাল অ্যান্ড মিস্টার সঞ্জয় মিত্তাল, সবাইকে আমি এবার সম্বর্ধনা দেওয়া হবে। তো আমি আমাদের উদ্যোগের মেন কর্ণধার প্রদীপ চৌধুরী, বাকি ভাইয়াদা বিশ্বজিৎদা, আমাদের অমিতদাকে আসতে বলবো যে এখানে এসে একে একে আমাদের সম্বর্ধনার জন্য। করোনা ভাইরাস রিলিফ ফান্ড সোসাইটির সমস্ত মেম্বারদের এবং তাদের জন্য বেস্ট উইশেস করোনা ভাইরাস রিলিফ ফান্ড অ্যান্ড অল ওয়ার্কার্স অ্যান্ড গুরু সুইটস এর টিমকে। করোনা ভাইরাস রিলিফ ফান্ড সোসাইটি যত ওয়ার্কাররা ছিল তাদের আমরা মালা দিয়ে বরণ করে দেব।
তোমরা তো তুলো, তাহলে আমরা যাই। প্রথম দিন দিয়ে আমাদের সঙ্গে জড়িত আছে, আর এনারা যত আমরা, আমি তো কোনোদিন ভাবতে পারিনি যে আমাদের অভিযোগ অত ভালো কাজ করবে, ওর অত লোকদেরগুলোকে মানে যে গ্রামে গ্রামে জায়গা জায়গায় যায় নিয়ে যে ডিস্ট্রিবিউট করছে, এটা মানে খুবই সরানীয় জিনিস আছে। আর আজকে বর্তমানে বেশি বড় জিনিস ওনারা করলেন যে আমাদের সঙ্গে যে ভলেন্টিয়াররা ছিল যে কাজ করছিলেন তাদের যে উনি ওনারা মিলে সম্মান সম্মান করে দিলেন, এটা আমাদের জন্য খুবই বড় ব্যাপার হয়েছে। আমি এর দিয়ে বেশি কী বলবো, আজকে আমাদের যোগ এরকম যে করবে আমাদের যে ভলেন্টিয়ারদের সঙ্গে অত বড় মান সম্মান দিবে এটা আমাদের চিন্তা ভাবনার বাইরে ছিল। আমি এদের অনেক বড় বড় ধন্যবাদ দিচ্ছি। আমাদের উদ্যোগ বহুত ধন্যবাদ দেওয়া চাহুঙ্গা, जो कि इनकी टीम करीब 90 से भी ज़्यादा कार्यकर्ता के साथ में दिन रात सेवा में लगी हुई है, जो कि ये लोग हम लोग के साथ में डे वन से कंधा मिलाकर यहाँ से सामान ले जाकर और वहाँ पे अपना सामान को इकट्ठा करके जो इनका सिस्टम था, जो इन्होंने हरतनगिरी नेपाली ढुंगुना स्कूल में प्रधाननगर में जो इनका कार्यक्रम था, जो कि हम लोग हमारी पूरी टीम वहाँ पर गई थी, जो इन्होंने सिस्टम से वहाँ पर काम कर रखा था, पूरा लॉकडाउन को देखे हुए पूरा मेंटेन करके जो जिस तरीके से ये लोग वहाँ पे सेवा कर रहे थे वो अति सराहनीय है। और हम तो यही से कहेंगे इनको कि ऐसी सेवा, मानव सेवा जो इन्होंने की है हम लोग कभी भूल नहीं पाएंगे, क्योंकि हम लोग तो यहाँ पे बैठ के सेवा कर रहे हैं। ये जो जमीन लेवल पे इन्होंने जो सेवा की है, एक एक परिवार जो कि वहाँ पे ऐसा परिवार था जो कि चल नहीं पा रहा था, देख नहीं पा रहा था, वैसा परिवार को इन्होंने बुला के सेवा की है, ये अति सराहनीय सेवा है। और जो इनका टीम है करीब 90 सदस्य से भी ज़्यादा जो कि कार्यकर्ता के रूप में बनकर जो इन्होंने सेवा की है, उस सेवा के बारे में जितना भी कहा जाए वो कम रहेगा। और मैं तो यही कहूँगा, अगर किसी को प्रेरणा लेनी हो तो ये अपना हमारे उद्योग से सीखे कि सेवा कैसे की जाती है। इन्होंने कहीं भी ये फील नहीं किया हमें कि ये लोग कहीं सेवा कर रहे हैं, पूरा अपना एक दायित्व समझ के ये लोग उस सेवा को कर रहे थे। हम सब टीम को देख के बहुत अच्छा लगा। उसके बाद में हमारे यहाँ पे अब प्रिय रुद्रा जी आई हुई है जो कि डे वन से अपने कार्य में लगी हुई है, एनिमल की सेवा गांव गांव में जाके और मोहल्ला मोहल्ला में जाके करीब करीब 50 से 60 कार्यकर्ता के साथ में लेके ये डे वन से एनिमल की सेवा कर रही है। इनके लिए जितना भी हड़ताली बजाया जाए, सुमित जी गोयल जो कि बागडोरा से आए हैं, इनके साथ में दीपक सिन्हा भी है जो कि ये बागडोगरा इस्लामपुर वहाँ का नियबा नक्सलबाड़ी शिव मंदिर वहाँ का जितना भी एरिया है करीब इन्होंने 50 गांव वहाँ पे मेकअप कर रखे हैं। और डे वन से ये हमारे साथ में चल रहे हैं, यहाँ से हमसे वेजिटेबल वगैरह, सोयाबीन वगैरह, मूढ़ी वगैरह, ब्रेड वगैरह ले जाके वहाँ पे अपना सामान को मिला के एक एक गाँव गाँव में ये भी अपनी टीम के साथ में वहाँ पे सेवा कर रहे हैं। सुमित जी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। डॉक्टर विश्वजीत गोयल जी जो कि ये कार्यकर्ता के रूप में हमारे साथ में लगे हुए हैं, आज इनसे हमें प्रेरणा मिली है। एक बच्ची का ब्रेन ट्यूमर था जो कि उन्होंने काफ़ी हॉस्पिटल में दिखाया गया, सभी जगह करीब 2 से 2.5 लाख रुपया 3 लाख रुपया तक उसका चार्ज बोला गया। उस पेशेंट की इतनी अवस्था नहीं थी, विश्वजीत जी के द्वारा हमारे यहाँ पे सेंटर में वो बच्ची आई, उनके माता पिता आए। आज एक मदर डे का दिन में एक माता एक अपनी बच्ची के लिए आंसू बहा रही थी, हम लोग ऐसे वो आंसू देखा नहीं गया। और हमने विश्वजीत जी को कहा कोई बात नहीं है, आप इनका ट्रीटमेंट कराइए, हम लोग आपके साथ में हैं। एक मजे की बात यह है, उस बच्चे का बहुत अच्छा से अभी दिन में ऑपरेशन हो गया, उनके माथा में ब्रेन ट्यूमर था वो एकदम पूरा सक्सेसफुल हो गया। उस बच्चे के लिए हम लोग दुआ दे रहे हैं, भगवान उसकी ज़िंदगी ऐसी बनाए वो एक एग्जाम्पल के रूप में हमारे भारत देश में निकले। हमें प्रशासन का भरपूर सहयोग मिल रहा है,
हमारे माननीय मंत्री गौतम देव जी, हमारे मेयर साहब अशोक जी भट्टाचार्य और हमारे प्रशासन में राजन छेत्री जी और सुबीर जी, सभी हमको भरपूर सहयोग दे रहे हैं। देवन से हमको कहीं भी कोई मतलब तकलीफ नहीं आ रही है और हम यही चाहेंगे, ये मानवता के नाते इस सेवा को हम लोग जितना भी कर पाए, मैं सभी से ये गुजारिश करूंगा, हम लोग मानवता के नाते इस सेवा में लगे रहे, कोई तन से लगे, कोई मन से लगे, कोई धन से लगे, तो हम लोग इस चाइना रूपी जाल को, कोरोना को हम लोग सेवा के जरिए हम लोग पूरा भारत देश से भगा पाएंगे। और आप सबका साथ चाहिए, सहयोग चाहिए। ऑन बिहाफ ऑफ लायंस क्लब ऑफ शिलीगुड़ी, हमें जयंत शाह लायंस क्लाब सभापति, 23 तारीख जेदिन लॉकडाउन घोषणा हलो, हमार क्लाब मेम्बर प्रदीप बंसाल गुरु स्वीट एंड स्नैक्स मालिक 8:15 हमें फोन करल जे लॉकडाउन घोषणा हलो, एखन किन्तु आमादेर किछु करा प्रयोजन, किन्तु करते गेले जे कोनो एकटा संगठन पिछने प्रयोजन। बीइंग ए प्रेसिडेंट इमिडिएट हमरा 24 तारीखे गुरु स्वीट्स एंड स्नैक्स आसि किछु आमरा बोर्ड मेम्बर, एवं तखन आमरा सिद्धांत नि खूब छोटो रूपे जे आमरा असहाय व्यक्तिदेर पाशे दाड़ाबो। 40 থেকে 50 লাখ টাকা বাজেট হয়, সেই বাজেট অনুযায়ী আমরা চলতে চলব, সেইভাবে আমরা। কিন্তু নিরঞ্জন, আপনি সংস্থা কো আজ ইতনে বড় স্তর পর সম্মানিত কিয়া গয়া, আমাদের কি আপনি সোচা থা কি আপনি এই সংস্থা যে হবে ইতনে বড় স্তর পর পৌঁছেগি আর লাখো লোগো তক জো খাদ্য সামগ্রী পৌঁছাই যা রহি হে, ইস পর কিয়া কহনা চাহেঙ্গে? এসা হে, মই আপোনাক ধন্যবাদ দিতাম মই। এই সংস্থা কো হাম লোগো নে ইয়ে সোচি চলায়া থা কি মানুষের জীবনে সেবা, হ্যাঁ, সবচেয়ে বড় ধর্ম হলো জেনারেল পাবলিক কো সেবা কর সকে, ইসকে সাথ সাথ মে হাম লোগো কে সাথ মে আমাদের উদ্যোগ জেসে কাফি ক্লাব जुड़े हमारे साथ में, ये संस्था आगे भक्ति के लिए, और इन्होंने जो मान सम्मान हम लोगों को दिया है, इससे मान सम्मान तो बढ़ा ही है हमारा, हम लोगों में जो संस्था और बढ़ गया कि आगे भी हम और काम करें। ये लॉकडाउन सपोज अगर बढ़ता भी है तो ये मान सम्मान से ऐसा लग रहा है कि नहीं, आज और भी आगे हम चलें, ये हमारी संस्था को, ये हमारी ऑर्गेनाइजेशन को प्रेरणा मिली है। प्रदीप जी, आपको कैसे पता चला कि ये जो कोरोना रिलीफ जो संस्था है वो सेवा कर रही है, और आपको कैसे धन आया कि इनको सम्मानित किया जाना चाहिए? जी, ऐसा एक दिन हम लोग ने सुना जो CCN लायंस क्लब ग्रू मिल के एक कर्मयोग, बड़ा सारे कर्मयोग कर रहे हैं, तो हमने सोचा जो कर्महीन जो अभी जो व्यक्ति है दुनिया में, जितना अभी आदमी सब बैठे हुए घर में, अभी इस काम में जब सुना CCN लायंस क्लब और गुरु ने ये सहयोग कर रहा है, तो हम लोग आए। पहला दिन हम लोग को सम्मानित के साथ में, सम्मान का साथ में हम लोग को डिस्ट्रीब्यूशन करने का मौका दिया। सुबह हम लोग आके यहाँ से वेजिटेबल लेते हैं, खिचड़ी भी यहाँ से, जहाँ सारा सिलगुड़ी जहाँ से डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, ये शायद बोलने में हमको मतलब खुद को बहुत बड़ा महसूस हो रहा है, जो ऐसा एक आदमी लोग के पास में हम लोग आके मिला जहाँ से सारा सिलगुड़ी का कोई भी आदमी आज भूखा नहीं है। प्रदीप जी, आपको आज ये हमारा उद्योग संस्था सम्मानित की, आपके काम को देखते हुए इस सभी लाइन को समझ लिया है, इस अवसर पर क्या कहना चाहेंगे? इस संस्था का जितना हम लोग का ये लोग धन्यवाद किए, हम लोग धन्यवाद के पात्र नहीं हैं, धन्यवाद के पात्र यही लोग हैं, हम लोग सम्मान दिए, ये लोग डिस्ट्रीब्यूट किए, ये लोग हम लोग का मान सम्मान किया, अलग बात है। मान सम्मान तो ये लोग जैसा जो क्लब है उद्योग लेकर के चल रहा है, मान सम्मान तो इनको हम लोग को देना चाहिए ये, और आज में ये जितने भी भाई हैं मेरे, जितना हमारे उद्योग के भाई हैं, हम लोग ये लोग को सम्मान तो देते ही थे, ये लोग अपना जुगाड़ भी करते थे, आज हम लोग कोरोना रिलीफ फंड सोसाइटी की तरफ से ये लोग को 25,000 रुपया और इनको देंगे, तन मन धन साथ है, सामान भी देंगे, 25,000 रुपया ये लोग को हम लोग अमरा उद्योग को, हमारा कोरोना रिलीफ सोसाइटी जो है वो नकद भी देगा, उससे जिसको भी क्या सामान ला करके इनको बांटना है वो बांटना। हंड्रेड% आयुर्वेदिक दमा दमन किट प्राप्त करें और अपने फेफड़ों को बिना किसी दुष्प्रभाव के घातक वायरस से लड़ने की शक्ति बढ़ाएं। फेफड़ों की ताकत बढ़ाने और साथ ही साथ एलर्जी, खांसी या फिर ब्रोंकाइटिस और अस्थमा जैसी बीमारियों से भी लड़ने के लिए राहत देती है दमा दमन किट। इस किट में आप पाएंगे दमा दमन सिरप, दमा दमन चूर्ण, दमा दमन हर्बराज हर्बल टी,
जिसका मूल्य है 750 और आपको देने हैं सिर्फ 700 रुपए। कॉन्टेक्ट नंबर 8597-380-95। तयारी फ्ल्याट लाखौंको बजेट के तपाईले सिलगढीमा फ्ल्याट लिने सोच बनाउनु भएको छ? हजुर, यस्तै सुनौलो अवसर स्वागत रेसिडेन्सीले यहाँहरू समक्ष लिएर आएको छ, जहाँ तपाईले लाखौं रुपियाँको बजेटसँगै वास्तु अनुसार असल ढंगमा तयार गरिएको सम्पूर्ण सुविधायुक्त 80 फ्ल्याटको अपार्टमेन्ट पाउनुहुनेछ। स्वागत रेसिडेन्सी नियर निर्मला कन्भेन्ट होस्टेल। कन्ट्याक्ट 9832350915 9434001643।